अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बर्ड जोन। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों आज संडे का दिन है और ऊपर हम आए हुए हैं। जियान सलाम करो सबको। अस्सलाम वालेकुम। बताओ आपका क्या नाम है मेरा नाम मोहम्मद जियान है। और आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? A2 लाइविट स्कूल का नाम क्या आपके? क्रिसन मॉडल। और ऊपर आप आज क्या करने आए हो? पिजन्स देखने आए हो? और अभी ये पिजन्स के लिए हम लिए दोस्तों, आपको पता है गर्मी की शिद्दत बढ़ गई है, तो जो है ना मैं काफ़ी दफ़ा बता चुका हूँ वीडियोस में एमी लाइट का बारे में। तो ये अभी एमी लाइट जो है ना हम कबूतरों को अपने डालने लगे हैं। वैसे तो डेली डाल रहा है, चले आज संडे है, मैंने कहा चले ऊपर जो आए हैं वीडियो बना लें, आप दोस्तों का शेयर करें। ये देखें, तो अभी ये मेरा बेटा ही डालेगा। ये ध्यान है कि ये स्पून भरो पूरा 5 ग्राम का। हाँ जी, ये डालो पानी के अंदर। ये देखें, एक और डालो, शाबाश। दोस्तों ये मेरा पानी जो है तकरीबन 40 लीटर के करीब लगता है, तो इसलिए मैं 5 ग्राम वाला स्पून यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, तो इससे ये है कि आपके परिंदे बिल्कुल भी मुंह खोल के सांस नहीं लेंगे, ठीक है, और गर्मी महसूस नहीं करेंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, मेरे ये परिंदे इजीली दाना खा रहे हैं। ये देखें, ये दाना खा रहे हैं, आपको नज़र भी आ रहे होंगे। ये देखें, बिल्कुल माशाल्लाह हेल्दी एक्टिव हैं वो बच्चे। देखें ऊपर, कोई परिंदे ने मुँह खोला हुआ है गर्मी की वजह से, गर्मी की शिद्दत की वजह से कोई परिंदा अल्हम्दुलिल्लाह मुंह नहीं खोलेगा। बस इसका एमी लाइट का यूज़ रखें और साथ साथ जो है ना जो भी आपको चीज़ मिलती है, ज़रूरी नहीं है आपने एमी लाइट लेना है, कोई इलेक्ट्रोलाइट्स ले लें, किसी भी कंपनी के, पाकिस्तानी ले लें, इंपोर्टेड ले लें। ORS का इस्तेमाल करें, ग्लूकोज का इस्तेमाल करें, अपने बर्ड्स के अंदर जो है ना इस्तेमाल ज़रूर करें। ये मौसम ऐसा है कि आपने अपने बर्ड्स की केयर खुद करनी है और बच्चों की केयर भी आपने अपने खुद करनी है, ठीक है। तो बच्चे निकले हुए हैं कबूतरों के, उनको जहरबाद भी हो रहा है, उसका भी ख्याल करना है। ये देखें, ये चोरका है दोस्तों, ये चोरका भी हम पानी के अंदर मिक्स कर रहे हैं, ठीक है। ये देख लें, ये चोरका है, तो ये किसी भी कंपनी का ले लें, दित्तू का ले लें, करशी वालों का ले लें, आफ्ताब करशी का ले लें। ये प्यास नहीं लगने देता कबूतर को, गर्मी की शिद्दत को जो है ना। ये देखेंगे, मैं तो इस तरह भर के जो है ना वो डाल देता हूँ। तो ये देखें, ये चोरका भी डाल दिया है, एमी लाइट जो हमने लूज पैकिंग में घर ला के रखा हुआ वो भी डाल दिया है। और ये पानी का कलर देखें, ये पानी का कलर बन गया, ठीक है। अभी अपने कबूतरों को ये पानी डालेंगे, ठंडा ठार पानी है। ये घड़े मैंने रखे हुए हैं और इन घड़ों में मैं पानी भर के रख देता हूँ रात को, और सुबह के टाइम यही पानी हम इधर डालते हैं टब के अंदर, और इसके अंदर फिर जो भी चीज़ें मिक्स करनी होती है वो कर लेते हैं। अब जैसे हमने इसके अंदर चोरका और एमी लाइट, जिसका मैं काफ़ी दिनों से बता रहा हूँ क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है। ये देखें, धूप कैसी कड़ाकेदार सुबह सुबह का टाइम है, धूप निकली हुई है। आज इतवार का दिन है, बाजियाँ भी, जेठ भी उड़ा हुआ है लोगों का, बाजियाँ उड़ी हुई हैं। तो ये देख रहे हैं गर्मी की शिद्दत। तो ये देखें, ये घड़ों में इस तरह हम पानी भर के रख देते हैं और ये पानी भी बिल्कुल ठंडा ठार रहता है, ठीक है। आप भी कोशिश करें घड़ों का इस्तेमाल करें ताकि आपके बर्ड जो है ना वो गर्मी की शिद्दत महसूस ना करें। ये देखें, ठीक हो गया। तो अभी ये पानी तो हमारा रेडी हो गया। ये अभी अपने कबूतरों को डालते हैं, आपको दिखाते हैं। ये हमारे कबूतर जो है ना, ये देखें, ये घड़े का पानी डाल दिया इसके अंदर। तो अभी ये परिंदे हमारे शौक़ से ये पानी पी लेते हैं, ठीक है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो ये गर्मियों अपने परिंदों का ख़ास ख्याल रखें क्योंकि गर्मी बड़ी शिद्दत से ता ना लग जाए आपके परिंदों को, तो केयर आपने खुद करनी है। दो पानी की बोतल दो दोस्तों। ये पानी वाली बोतलें हैं, जिस दोस्त भाई को चाहिए होंगी पानी वाली बोतल्स भी हमारी शॉप से जो है ना वो आपको मिल जाएंगी। नंबर नोट कर लें, 030194520777, ठीक हो गया। और शॉप की हमारी लोकेशन लाहौर समनाबाद, दूसरा गोल चक्कर है, उसके करीब गोगन की भी अमरुख के नंबर, उसी गली में हमारी शॉप मौजूद है। तो ये पानी अभी रखते हैं और आपको दिखाते हैं कबूतर कैसे जो है ना ये पानी शौक़ से पीते हैं। और आप भी करें, ORS का इस्तेमाल करें, ग्लूकोज का इस्तेमाल करें, अनारदाना, कोई भी जो भी चीज़ आपको इजीली मिलती है ना, आप उसका इस्तेमाल लाजमी रखें अपने परिंदों के अंदर। ये देखें, ये अब मैं पानी रखने लगा इनके आगे। ये देखें, देख रहे हैं,
अब ये सारा दिन बिल्कुल ठंडे ठार रहेंगे परिंदे हमारे, ठीक है। और इनको पानी ये रख दिया इनके आगे, वो देखिए तो पी रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा वीडियो। ले दोस्तों, ये वीडियो थी आज की। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।